हटाना पड़ेगा, हम लोग को रिमूव करना पड़ेगा, जिससे पौधा हेल्दी रहे, पौधों को नुकसान ना हो। ये देखिए, इसे मैंने कट करके हटा दिया। सेम एक और ब्रांच है, उसे भी कट करना पड़ेगा। ये देखिए, ये जंगली है, इसमें 7 लीफ होते हैं, 7 पत्ते, जो ग्राफ्टेड पौधा से साइड से निकल जाते हैं, जो पौधों को नुकसान करते हैं। इसे हटा देने से पौधा स्वस्थ रहेगा। इसकी पहचान है कि इसमें 7 पत्ते और इसका ग्रोथ बहुत स्पीड से होता है।